Another session of Nadi Astrology. Today we will talk about health. Now there are many very serious problems like depression, suicide, mental illness, eye disease, asthma, blood pressure, diabetes, jaundice, hernia, piles, acidity, indigestion, loose appetites, rheumatism, arthritis, stomach troubles, liver cirrhosis also, and heart disease. And now we will talk about these things, why these things happen in your life. I want to talk to you that the 70% of the people think that they don't think basically ki why this problem has come, why there is a face problem, eyes problem, the tongue problem or teeth problem, the ears problem, tinnitus problem, back pain problem, hips problem or arthritis problem, legs problem, wheat allergy problem, stomach problem, spleen, pancreas, and all these problems of human body. Nobody thinks about that why this problem has come in their life, but they have the answer. They go to the doctor and they tell that I am having a pain in my back or in my thigh area or my joints. I am having, my age is 40 to 45, this problem has come. Why this problem has come, nobody has got the answer. Not even the doctor has got the answer also. Today medical science has done lot of work for human nature, for human beings. They have created some medicines that is also for old times, the steroids. What the doctors are doing today, if you have any problem like skin problem, अगर आपको skin की कोई problem है, आपको अगर हड्डियों की कोई problem है, आपको अगर leukoderma है, आपको wet eczema है, आपको cancer है, आपको thalassemia है, या आपको कोई भी problem है, दर्द है, आपको एक ही चीज को देते हैं, that is called steroids. डॉक्टर्स के पास जो ट्रीटमेंट होता है वो है स्टीरॉइड्स या सर्जरी व्हेन रिक्वायर्ड और व्हेन इंटरवेंशन is required, they give surgery, and that is very important also for life. In accidents you need surgery for bones, for liver transplantation, for heart transplantation, for anything you need surgery and you need doctor, you need help of medical science. We do not deny that. But where is the problem has come from, you have to understand that in your life, which is very, very serious.
Now, one of the doctor who was having a leukoderma, and he is a sugar specialist. I asked that doctor that how come you are suffering from leukoderma and you are whole white, but you are very famous doctor. He could not give me the answer. He told me that early stages I took steroids as per the skin specialist gave me, but I could not stop leukoderma and I became white today. And I asked him that why the medical science does not have the answer of leukoderma or wet eczema according to the skin doctor or dermatologists. What they say is that if you are suffering from wet eczema, you are suffering from asthma of the skin that will not go from your life. But 90% of people coming here with me having eczema and leukoderma have been recovered after giving them the treatment as required and if required as per their report of Nadi Astrology. Now, in this, medical science is most important. We do not deny it. But in other problems like leukoderma, they give steroids, Bella Ford, that is 10 rupees strip. They give and the person takes, the leukoderma is curbed. They tell the patient to have sunlight so that you can get the energy of sun and the immunity of the body is boosted up. What is steroids? It builds up the immunity of the body. We have got the answer. We have got the reason why it happens. Now, guys, I just want to talk to you. Let us leave that things. First house is for the head. Any head problem, agar mental problem hai, mental illness hai, depression hai, so one number, first house is very much involved in that. Or 6, 8 and 12. This is very important houses for any disease, chronic disease. If 1, 6, 8, 12 is joined, then it means there is a chronic disease. Whether it is of mind, whether it is related with 2, 3, 4, 5, 6, 7. If it is 4, 6, 8, 12, then it means ki lungs, heart. This house is for face. Second house is for face, eyes, mouth, tongue, teeth, food pipe, upper food pipe. Third house is for ears, lower food pipe, windpipe, arms. This is for lungs and heart, fourth house. Now the fifth house is for heart, the stomach, spleen, pancreas, the diabetes you can recover from here, the liver, jaundice, you can see the fifth house. Small intestine is sixth house. Kidney and the internal sex organs of male and female, that is uterus, or the male sex organs and the kidneys, and then large intestine, which is 8th house, and the hip joints, back 9th house, and upper part, this is 11th house, this is 10th house. Now the whole part of the bodies are covered like this, and in now we talk about the depression and suicide. We can read in our astrology who will be mentally depressed, who will be make an effort to or who will make an attempt to suicide. So this is very prime question in astrology. Doctor does not know about these things. Now they know that this problem has come. Now in astrology, dasha, bhukti, antar, or dasha, pratyantar, or antar dasha, mahadasha, antar dasha, pratyantar dasha, that is very important. Agar mercury, agar aapko leukoderma hai, suno, leukoderma hai, wet eczema hai, to wo mercury aur venus ki wajah se hota hai. 6, 8, 12 chal raha hai, dasha, bhukti, antar mein, mercury mein, ya wahan pe, to wo usko boost karta hai, immunity khatam ho jati hai body ki, wo steroids dete hai, immunity wapis aati hai, pigment wapis aata hai, skin ka color wapis aa jata hai, to wo leukoderma white se wo hota hai. Par agar mercury ki dasha chal rahi hai, और 6 से 12 बता रहा है, उसके आगे अंतर दशा में भी मरकरी ही चल रहा है,
और वो अगर 19 साल के चला गया तो वो उसकी कोई दवाई काम नहीं आएगी, वो चिट्टा हो जाएगा बिल्कुल ही। तो दिस इज दी थिंग वी आर वी वांट टू टेल यू। सिमिलरली इन वेट एक्जिमा ऑल्सो हमारे पास कई रिजल्ट्स हैं, बहुत ज्यादा करीबी लोग हैं जिनको वेट एक्जिमा था और डॉक्टर ने बोला था लाइफ लॉन्ग चलेगा, क्रॉनिक डिजीज है, पर वो क्रॉनिक डिजीज हम लोगों ने उनको स्टोन्स के कॉम्बिनेशन से ठीक कर दिया, आज वो ठीक है। कुछ वीट एलर्जी के बंदे थे जिनको खाना डाइजेस्ट नहीं होता था, तो सिक्स हाउस फिफ्थ हाउस के साथ 6 से 12 पूरी जिंदगी अगर लगा हुआ है तो वो कभी भी ठीक नहीं होगा, पर अगर कोई पीरियड आएगा तो वो खाना शुरू कर देंगे। थोड़ा ट्रीटमेंट की जरूरत है, पॉजिटिव प्लांट्स को नेगेटिव, नेगेटिव को पॉजिटिव करना है, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। अगर आपको मेंटल इलनेस है, आई डिजीज है, तो उसका भी हमारे पास कॉम्बिनेशन है। तो ब्लड प्रेशर है, ब्लड प्रेशर के जो ब्लड और प्रेशर दोनों चीज़ें इकट्ठी हैं, तो जो वाटरी साइंस है जैसे मून है वो ब्लड को, ब्लड के मालिक होते हैं, तो मार्स के साथ मून का कंजंक्शन हो गया कहीं हाउस में, तो वहाँ पे वो हम लोग देखते हैं कि वो कौन से हाउस में, 6 में 8 में 12 में कहीं पे, तो वो हम लोग देखेंगे कि ये ब्लड प्रेशर क्यों है, तो उसको हम लोग नेगेटिव को पॉजिटिव करेंगे। ऐसे ही पाइल्स हो गया, हर्निया हो गया, जॉन्डिस हो गया, इंडाइजेशन हम लोग फिफ्थ हाउस से देखते हैं, एसिडिटी फायरी साइंस हैं, और असेंडेंट को देखते हैं, असेंडेंट के लॉर्ड को देखते हैं उसमें कितने 6 8 12 हैं। फिर आर्थराइटिस है तो सैटर्न से देखते हैं, राहु से देखते हैं, रिमेटिज्म है तो उसको भी हम लोग देखते हैं, जिसको भी सैटर्न का दशा भुक्ति अंतर में आया हुआ है, सैटर्न के अंदर सैटर्न या राहु केतु, तो उसमें उसको आर्थराइटिस को ठीक करना बहुत मुश्किल है, चाहे वो मेडिसिन खा के चलेगा, और अगर उसकी लाइफ में 6 8 12 लगातार चल रहा है तो उसको ट्रीटमेंट भी कोई काम नहीं आएगा, ना मेडिकल का और ना ही एस्ट्रोलॉजी का, तो उसको हम लोगों को कुछ भी नहीं है, बस भोगो जो मिला है लाइफ, तो वो तो भोगना ही पड़ेगा। तो 6 8 12 बहुत इंपॉर्टेंट हाउसेज हैं बीमारी के लिए, क्रॉनिक डिजीज के लिए, जो लाइफ लॉन्ग चलेंगे या जिसमें इंटरवेंशन होती है, सर्जिकल इंटरवेंशन वो भी सामने आ जाता है। ऐसे ही स्टमक ट्रबल्स हैं, इनडाइजेशन है, वीक डाइजेशन है, या यूरिनरी ट्रबल्स है, इंटरनल सेक्स ऑर्गन्स आ गए, तो 7th हाउस देखेंगे हम लोग, 6th हाउस भी देखते हैं, इंटेस्टाइन में है, खाना अड़ेगा, अगर आप मैदा खाएंगे तो वो इंटेस्टाइन में अड़ेगा, नॉनवेज खाएंगे तो वो इंटेस्टाइन में अड़ेगा, तो आपको प्रॉब्लम देगा ही देगा। तो अपने फूड हैबिट्स को हम लोग यहाँ से देखते हैं, क्योंकि ये टंग का है, माउथ का है, तो फूड हैबिट्स हम यहाँ पे देखते हैं। अगर राहु केतु है तो वो शराब पिएगा, ड्रग्स करेगा, झूठ बोलेगा अगर सैटर्न है तो। हार्ट डिजीज का जो सा मेन हाउस है वो 4th हाउस है, हार्ट डिजीज किस किस को है, अगर 4 के साथ 6 8 12 है तो हार्ट डिजीज में लपेट में आ जाएगा, तो वी कैन डू समथिंग फॉर देम। आर्थराइटिस है, कुछ भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो लंग इनिटिशियल डिजीज है वो हम 4th से देखेंगे। ल्यूकोडर्मा मैंने आपको पहले ही बता दिया है, थैलेसीमिया है तो वो शायद ही बचेगा, क्रॉनिक डिजीज है तो 1 6 8 12 चल रहा है, अल्सर इन स्टमक है तो 5th हाउस से देखेंगे, स्प्लीन पैंक्रियाज, तो डायबिटीज भी ठीक हो सकती है, रिवर्स हो जाती है, इसमें डॉक्टर्स तो मेडिसिन ही देते हैं, शुगर की अगर आप कंट्रोल कर जाएं तो, अगर हमारे रतन पहने तो कॉम्बिनेशन ऑफ स्टोन्स हैं तो नेगेटिव प्लांट्स हम पॉजिटिव में बदल देते हैं। तो जहाँ पे सर्जरी चाहिए, एक्सीडेंट हो गया, अब अगर हम एक्सीडेंट की बात करते हैं तो एक्सीडेंट के लिए 1 4 6 12 8 12 की ज़रूरत रहती है, तो 6 अगर आ गया तो इंजरी आएगी, और इसके साथ अगर 9 अगर ये 7th जुड़ गया, 1 4 6 8 12 के साथ 7 जुड़ गया तो किडनीज में, रिब्स में प्रॉब्लम आएगी, अगर यहाँ पे आ गया तो यहाँ एक्सीडेंट होगा, हिप्स, हिप जॉइंट, बैक, अगर यहाँ हुआ तो ये वाले पार्ट्स में एक्सीडेंट आ जाएगा, अगर यहाँ हुआ तो यहाँ वाले पार्ट में एक्सीडेंट आ जाएगा, तो वी कैन सी कि एक्सीडेंट कब हो सकता है, तो हम लोग उसको गाइड कर सकते हैं कि आप अभी गाड़ी मत चलाइए, या ये कुछ प्रिकॉशंस दे रहे हैं, कुछ ट्रीटमेंट दे रहे हैं, आप इस 7 मंथ्स या 8 मंथ्स के लिए बेड रिडन हो जाएंगे, ये बेड रिडन 12 मिल गया तो कन्फाइनमेंट पे भी बेड है। तो दिस इज वेरी डेप्थ ऑफ द सब्जेक्ट ऑफ एस्ट्रोलॉजी एंड वी आर गेनिंग इट डे बाई डे। आई डोंट से दैट आई एम परफेक्ट, बट आई एम सेइंग दैट आई एम गेनिंग डे बाई डे, वेदर आई एम डूइंग अपर स्टडीज और हायर स्टडीज इन दिस, बट आई वॉन्ट टू क्लियर दिस वर्ल्ड दैट दिस ऑल डिजीजेज आर गिवन बाई दिस प्लैनेट्स। ये पहले से तय हो चुका है कि आपको आर्थराइटिस होगा, पाइल्स होगा या कुछ भी है यहाँ पे प्रॉब्लम, तो उसका ट्रीटमेंट आपको पॉजिटिव नेगेटिव में थोड़ा सा 50-60 जो 80 और 20 की रेशो पे है, अगर 80 आप बीमार हैं, 20 कम बीमार हैं, तो वो 60
और 40 की रेशो पे हम लोग ला सकते हैं उसको। फिर द ट्रीटमेंट्स ऑफ स्टोन्स जो हम लोग देते हैं वही चलता है, दान पुण्य ये पूजा और ये वो सब वहम है और कुछ नहीं होने वाला उनसे। माँ कुछ भी करवा लीजिए, आप कुछ भी करवा लीजिए, उससे कुछ नहीं होगा। एक खाली स्टोन्स हैं, देखिए आई एम ऑल्सो वेयरिंग सम स्टोन्स। मेरे लीवर में प्रॉब्लम थी, सारे दुनिया को पता है कि मैं बहुत बड़ी टॉयलेट जाया करता था, तो ये मेरे जब से स्टोन्स पहने उसके बाद से ही, जब से मैंने अपना ट्रीटमेंट किया मेरी स्मॉल इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन कंट्रोल हो गई। तो मेरी क्लोनोस्कोपी हुई थी, उसमें डॉक्टर ने कहा कि आपकी इंटेस्टाइन बहुत फास्ट चलती है तो आप ज़्यादा लेटरेंट थ्रो करते हो, तो हम लोगों ने उसको स्लो कर दिया ये पहन। तो अब वो स्लो है, मेडिसिन लेते हैं कभी कभी जरूरत पड़ती है रोकने के लिए, तो उसके बाद वो कंट्रोल्ड है, मेडिसिन की इंटरवेंशन आ गई, वो रोको है, वो अफीम है, वो दे देते हैं, टॉयलेट रुक जाता है। तो उन यही मैं आपको कहना चाहता हूँ, ये ट्रीटमेंट्स हो गए, थोड़ा मेडिकल का हेल्प ले लिया तो वो सारा कुछ ठीक हो सकता है, डायबिटीज हो या कुछ भी हो। तो यू आर मोस्ट वेलकम टू माय ऑफिस एनी टाइम, नंबर यू नो 9988068356 9815462639। आई होप यू लाइक दिस वीडियो, एंड इफ यू लाइक दिस वीडियो यू प्लीज लाइक इट एंड सब्सक्राइब इट। God bless you, and I hope that you enjoy my video and it is some knowledgeable thing I have given to you. And इससे mind का development होगा और आपको पता चलेगा कि mind का spectrum खुल जाता है इससे। तो आप आइए मेरे पास, हम लोग analyze करेंगे आपकी report को। Till that time, I take leave from you.